www.attableek.com, the reviver of Iman. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وسيدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا ودعانا إلى الله بالدين والسلام اللہ نے
اسلام کے پروگرامز میں سے اسلام کے جو پارٹس ہیں ان میں سے ایک اہم پارٹ اسلام کا اگر تجزیہ کیا جائے تو اسلام مرکب ہے مجموعہ ہے عقائد کا عبادات کا معاملات کا معاشرت کا اور اخلاق ان چیزوں سے اسلام مرکب ہے عبادات عقائد معاملات معاشرت اور اخلاق یہ پانچ چیزوں کے مجموعے سے اسلام عبارت ہے اسلام کے معنی یہ پانچ چیزوں کو جو شخص اس قانون کے مطابق ڈھال دے جو قرآن حدیث میں ان پانچوں کے لیے مذکور ہیں وہی شخص کامل مسلمان انہیں پانچوں کا تذکرہ سورہ فاتحہ میں سورہ فاتحہ عقائد کو عبادات کو معاملات کو معاشرت کو اخلاق کو جامع ہے اسی لیے اسے قرآن مجید کا خلاصہ کہا جاتا ہے سورہ فاتحہ پورے قرآن کا عطر ہے سینٹ ہے زبدہ ہے مکھن ہے ست ہے گودا پورے قرآن میں جو کچھ بھی ڈیٹیلس میں ہے وہ سورہ فاتحہ اپنے اندر شارٹ میں لی ہے اسی لیے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کو پڑھنا ضروری قرار دیا گیا ہے وہ گویا قرآن کی ہیڈ لائن دیکھا ہوگا ریڈیو جب خبر نشر کرتا ہے تو پہلے دو تین سینٹنسز بطور ہیڈ لائن کے ذکر کرتا ہے اور پھر ہر لائن کی تشریح 15 منٹ تک جاری ہے دو تین منٹ میں وہ ہیڈ لائن ذکر کر دیتا ہے بڑی بڑی سرخیاں اور خبریں پہلے ذکر کر دیتا ہے اور بسم اللہ کا بھی شارٹ با اور با کا بھی شارٹ با کا نقطہ اور نقطہ ایک ہے بات لوٹ کے توحید تک پہنچ جائے توحید ہی سے اسٹارٹنگ ہے اور توحید ہی تک پہنچ جائے تو سورہ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم اس میں عقائد آ گئے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اس میں عقائد کا ہی تناب ہو اس میں عبادات آ اور یہ دن سروت اور مستقیم سے لے کے والدین تک اس میں معاملات معاشرت اور اخلاق یہ تینوں چیزیں اس میں آ جائیں اس لیے کہ سروت المدینہ آرام کا آلے اے اللہ میں سیدھا راستہ دیکھا راستہ کون سا ہے جانتے بھی ہو سیدھا راستہ کہہ دیا سیدھا راستہ دکھاؤ کوئی بھی راستے کو کہتا ہے یہ سیدھا ہے وہ سیدھا ہے بتاؤ کون سا راستہ سیدھا ہے تو کہا کہ سیدھا راستہ وہ ہے ان لوگوں کا راستہ سیدھا راستہ ہے جن پر آپ نے انعام فرمایا اللہ جی انعام کا حال ہے لیکن سروت اور مستقیم سروت الذین انعام کا حال ہے ان لوگوں کا ہمیں سیدھا راستہ دکھاؤ جانتے بھی ہو سیدھا راستہ کون سا کہاں جانتے ہیں سیدھا راستہ ان کا جن پر آپ نے انعام فرمایا اب سوال ہوگا کہ انعام کن پر فرمایا کون لوگ ہیں بچ بچ دیا جن پر انعام فرمایا سورج اس سے
से साइलेंट। सूर्य बादिया में इसका तस्करा नहीं है कि विचलित किया वो अल्लादीना अनंता अलैहि कौन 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 है यहाँ वो मजकूर नहीं। लेकिन कुरान की एक आदत ये है कि किसी जगह शॉर्ट में कोई बात कह जाता है तो दूसरी जगह उसकी डिटेल करता है। यहाँ तो ये मजकूर नहीं है कि गुनाह मालिक कौन है, लेकिन दूसरी जगह ये मजकूर है कि अनंता अलैहि कौन है, उसको कुरान ने दूसरी जगह जिक्र किया। कुरान कुरान का बाद हिस्सा बाद हिस्सों की तफसीर करता है। बाद हिस्से अगर मुजमा हो शॉर्ट में हो उनमें डिटेल ना हो तो दूसरी कहीं जगह उसी आयत की डिटेल करता है। चनाचे अनंत आलैहि की डिटेल दूसरी जगह मौजूद है जिसमें ये बताया कि जिन पर इनाम किया गया वो कौन लोग हैं। वो लोग बिना नबी व सिद्दीकी व शहदा व सालिह। मुनाम अलैहिम को खोला है दूसरी जगह। सूरह फातिहा में तो साइलेंट है सूरह फातिहा, उनका तस्करा नहीं कर रही है चारों का, लेकिन दूसरी जगह इन्हीं मुनाम अलैहिम का तस्करा कुरान ने करते हुए बताया कि वो मुनाम अलैहिम जिनका तुम रास्ता मांग रहे हो अल्लाह से वो अंबिया है, सिद्दीकीन है, शहदा है और सालिहीन। ये चार तो गोया सूरह फातिहा में ये दरखास्त कर रहे हैं कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता बताइए उन लोगों का जिन पर आपने इनाम किया और वो अंबिया अलैहिस्सलाम सिद्दीकीन शहदा और सालिहीन। ए अल्लाह हमें अंबिया का सिद्दीकीन का शहदा का सालिहीन का तरीका बतलाए। मैं इस वक्त इससे कोई गुफ्तगू नहीं कर रहा हूँ कि शहदा को बाद में जो जिक्र किया है सिद्दीकीन के और नबियों के बाद सिद्दीकीन को और सिद्दीकीन के बाद शहदा को और सालिहीन को बिल्कुल छल्ले क्यों डाल दिया है, इस तरतीब से मुझे इस वक्त गुफ्तगू करनी है। और ना मुझे ये गुफ्तगू करनी है कि ये जो पांच चीजें हैं अकायद और इबादात और मामलात और माशरत, इन चार से भी मुझे गुफ्तगू नहीं। मेरी गुफ्तगू का मौजू यह है कि पुरानी मजीद ने रोजे की हिकमत बयान करते हुए इल्लत बयान नहीं की, इल्लत में और हिकमत में फर्क होता, इल्लत बयान नहीं की है हिकमत बयान। इल्लत तो अल्लाह का ऑर्डर है जो रोजा रखने के लिए अमन शायद अमीशारोल। हिकमत के तौर पर ये जिक्र किया कि अगर तुम रोजे को रोजे के बताए हुए तरीके के मुताबिक अदा करोगे तो हो सकता है कि तुम मुंतकी हो जाओ, तुम वली बन जाओ, तुम नेक हो जाओ, तुम्हारा शुमार परहेजगारों में होने लगे। तुम जो चीजें खानखा से सीखते हो हमने वो सारा प्रोग्राम रोजे में रखा था, खानखा वाले भी यहीं से सीख के सिखाते, अल्लाह की इबादत देकर उनको सबक दे दिया कि तुम्हारे यहाँ जो इस्लाह के लिए लोग आए, तुम्हारे पास जो बातिनी और रूहानी इस्लाह के लिए और अखलाकी इस्लाह के लिए जो लोग आए तो ऐ शुयूख की जमात, ऐ पीरों की जमात, ऐ मुस्लिमीन की जमात हमसे सीखना। देखो हमने अपनी एक इबादत में वो तरीके जमा कर दिए हैं जिनसे तुम सबक लेकर अपने जेर तरबियत रहने वालों की इसलाह करते रहना। लिहाजा हर शहर हर पीर अपने यहाँ की खानखा के लिए उन्हीं रूल्स को इख्तियार किए हुए हैं और उन्हीं फोर पॉइंट्स पर लोगों की इसलाह करता है। वो फोर पॉइंट्स क्या हैं जिससे एक आदमी को परहेजगार बनाया जा सकता है, एक आदमी को नेक बनाया जा सकता है, एक आदमी को सालेह बनाया जा सकता है, एक आदमी को मुत्तकी बनाया जा सकता है, एक आदमी की सही तरबियत करके उसको मुनज्जम औकात गुजारने का आदि और पाबंद बनाया जा सकता है। वो फोर रूल्स हैं, चार तरीके
किसी भी खानकाह में जाके देख लेना, वहां भी वही चार तरीके चल रहे हैं। कहीं भी चले जाए खानकाह क्या है जो आपकी इस्लाह के लिए खुली हुई है, क्या ये इस्लाह के चार तरीके जैसे अकायद की के लिए दो स्कूल्स इस्लाम में अकायद की दुरुस्ती और हमारे क्या अकीदे होने चाहिए, अहले सुन्नत वल जमात के अकायद हैं क्या, कुरान और हदीस से एक शख्स को किन किन बिलीफ को इख्तियार करना पड़ता है, एतकादात को और यकीनियात को इख्तियार करना पड़ता है, ये कौन बताता है, किसने मेहनत करके वो अकायद निकाले और हमसे कहा कि तौहीद के बारे में ये अकीदा, रिसालत के बारे में यह अकीदा, विलायत के बारे में यह अकीदा, आसमानी कुतुब के बारे में यह अकीदा, जो तुम्हें रखना है, जो सेवन अकीदे, जो बच्चे को मकतब में दाखिल होते ही अरबी जबान में सिखा दिए जाते हैं और ये कहा जाता है कि बेटे डिटेल्स बड़े होकर समझ लेना, लेकिन अभी तो तुम इनको रट लो, याद कर लो अरबी जबान में। آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت یہ سات عقیدے، اگر ان میں سے ایک عقیدہ بھی تذبذب کا شکار ہوگا آدمی کافر ہو جائے گا۔ یہ سیون عقیدے جو ان عقیدوں کو رکھتا ہو وہی مسلمان کہلاتا ہے، وہی مومن کہلاتا ہے۔ अगर इनमें से एक अकीदे का भी इनकार करेगा या उसमें उसको शक और शुबा है तो वो मोमिन नहीं है। सवाल ये है कि ये अकीदे बताने वाले, कुरान हदीस से ये अकायद निकालने वाले कौन लोग हैं? इसके दो स्कूल अकायद, एक अशरी स्कूल कहलाता है, अबुल हसन अशरी एक बहुत बड़े जबरदस्त आलिम गुजरे, और एक मंसूर मातुरीदी। तो एक स्कूल मातुरीदिया कहलाता है और एक स्कूल अशरी स्कूल कहलाता है। मुझे यहाँ ये अशरी स्कूल और मातुरीदी स्कूल के सिलसिले में कुछ अर्ज नहीं करना, मैं तो इख्तिसारन अपने मौजू की तरफ जा रहा हूँ कि अकायद में दो स्कूल है, एक अशरी स्कूल और एक मातुरीदी स्कूल जो मंसूर मातुरीदी की तरफ मंसूब है, जैसा कि अशरी स्कूल अबुल हसन अशरी की तरफ मंसूब। ऐसे ही आप और हम जो अमाल करें, चाहे वो इबादत के बाद की हो, चाहे खरीद और फरोख्त के बाद की हो, चाहे निकाह से मुताल्लिक हो, जो भी हमारे मामलात हैं, चाहे वो मार्केट के मामलात हों, इकोनॉमिकी के मामलात हों, तिजारत के मामलात हों, चाहे मजदूरी के मामलात हो, चाहे काश्तकारी के मामलात हो, चाहे लेन देन के मामलात हो, ये सारे मामलात के जो कवानीन हैं और इबादात के जो कवानीन हैं, नमाज में कितने पार्ट्स फर्ज हैं, कितने पार्ट्स वाजिब हैं, कितने पार्ट्स सुन्नत मुअक्कदा हैं, कितने मुस्तहाब हैं, कितने पार्ट्स से नमाज हासिल हो जाएगी, वो कौन कौन सी हरकत है और गुजाश्ते हैं जिनसे नमाज हासिल हो जाएगी, किन किन से मकरूह हो जाएगी, किन किन से नमाज खिलाफ औला होगी, ये जो रोजा किन चीजों से फासिल हो जाएगा, किन चीजों से फासिल नहीं होगा, किन चीजों से मकरूह हो जाएगा, किन चीजों से रोजा अच्छा नहीं रहेगा, किन चीजों से रोजा चाहे फिक्री ना टूटे लेकिन मुतसव्विफीन के यहाँ टूट जाए, ये जो मसाइल है, चाहे वो मामला से मुताल्लिक हो, मामला पूरी डिटेल है तो उसमें निकाह ब्याह शादी और मामला की सवाल है, और आपकी पूरा वो मामला जो मार्केट से ताल्लुक रखते हैं, नौकरी से ताल्लुक रखते हैं, मजदूरी से ताल्लुक रखते हैं, खेती से ताल्लुक रखते हैं, तिजारत से ताल्लुक रखते हैं, ये जितने भी मामला है ये सब के सब मामला के तहत आ जाते, इनका क्या लॉ क्या कानून, जैसे इबादत में ज़कात का लॉ क्या है, हज का लॉ क्या है, रोजे का लॉ क्या है, नमाज का लॉ क्या है, तो ये जितने भी कवानीन हैं, लॉ हैं, वो चाहे नमाज के हों, रोजे के हों, हज के हों, ज़कात के हों, और ऐसे ही मामलात के जितने लॉ
लॉ है, कवानीन है वो, और इसी तरह माशरत के कवानीन, हम कैसे रहें, हम कैसे बढ़ते, हम घर में कैसे रहें, हम माँ बाप से कैसे ताल्लुक रखें, उनके क्या हकूक हैं, उनकी क्या ड्यूटीज हैं, हमारे क्या ड्यूटीज हैं, उनकी क्या ड्यूटीज, हमारे क्या राइट्स हैं और उनके क्या राइट्स, बीवी के क्या राइट्स हैं, शौहर के क्या राइट्स, बच्चे के क्या राइट्स, बड़े के क्या राइट्स, ये जो एक माशरत है जिसमें हम कैसे चलें, कैसे फिरें, कैसे सोएं, कैसे जागें, कैसे पहने, कैसे ओढ़ें, कैसे बात करें, कैसे मिलें, ये जो हमारे रिलेशंस हैं उनको हम किस तरह निभाएं, ये सब के सब हमारे माशरत में आया है। तो एक गोया अकायद का बाप बाप है, उसके दो स्कूल हैं, हसन अबुल हसन वाला स्कूल जो अशरी स्कूल कहलाता है, और एक माधुरी की स्कूल है, अकायद के ये दो स्कूल। अब जो इबादात है, जो मामलात है और जो माशरत है, इसके चार स्कूल हैं। एक शाफी स्कूल है, एक मालिकी स्कूल है, एक हम्बली स्कूल है, एक हनफी स्कूल। ये हमारे चार बड़े बड़े लॉयर्स हैं, बड़े बड़े मुकन्नीन हैं, जिन्होंने बरसों मेहनत करके हमें कुरान और हदीस के जरिए से लॉ दिया। हम क्या समझ रहे हैं कि लॉ डिटेल से कुरान में मौजूद है, लॉ डिटेल में हदीस में मौजूद है, डिटेल में मौजूद नहीं। अगर ये ना होते तो वजू भी नहीं कर सकते। कैसे पता चला कि वजू में चार ही चीजें फर्ज हैं, कैसे पता चला? आपने तो बच्चे को ये पढ़ा दिया कि भाई आप ये कश्मीर से कन्याकुमारी तक और कैलकटे से कच्छ तक, एक बूटी से दूसरी बूटी तक और बालों के उतने की जगह तक से लेके ये लंका तक, ये इसका जोग्राफिया है, इतना धोना वजू में फर्ज है। जोग्राफिया होता है कि नहीं, कि मुल्क के इधर क्या है और उधर क्या है और मस्जिद में क्या है, मगरिब में, वजू का भी एक जोग्राफिया है कि चेहरा लंबाई में कहां से कहां तक धुलेगा और चौड़ाई में कहां से कहां तक धुलेगा। तो लंबाई में धुलता है कश्मीर से कन्याकुमारी तक, जो मद्रास का बिल्कुल आखिरी हिस्सा है। मैं इंडिया के नक्शे की बात कर रहा हूँ, मुझे यहाँ का पता नहीं है कि जाम्बिया की लंबाई में ऊपर क्या है और नीचे क्या है और चौड़ाई में इधर क्या है उधर क्या है। मैं तो अपने मुल्क की बात कर रहा हूँ, वहां का ज्योग्राफिया मैंने पढ़ा है, तो मैं बता सकता हूँ कि इंडिया में क्या पैदावार होती है, क्या खनिज पदार्थ वहाँ निकलते हैं, वहाँ कौन कौन सी रिवर्स हैं और कौन कौन से अमाउंट्स हैं, वो मैं बता सकता हूँ क्योंकि मैंने ज्योग्राफिया पढ़ा। और मैं ये बता सकता हूँ कि उसका तूलार्थ क्या है, उसके दक्षिण में क्या है और पश्चिम में क्या है और पूरब में क्या है। तो वजू का भी एक ज्योग्राफिया है कि हम लंबाई में कहाँ से कहाँ तक धोएं और चौड़ाई में कहाँ से कहाँ तक धोएं और हाथ को कहाँ से कहाँ तक धोएं और कौनी दाखिल है या खारिज है और पैर को कहाँ तक धोएं, पैर धोया जाएगा या मसा किया जाएगा। ये मुस्तकिल पैसे हैं, कुरान से निकालना आसान काम नहीं है। तालिब इस्लाम वाले ने तो लिख दिया, लेकिन सवाल ये आया कहां, आपने कैसे दावा कर दिया कि चार चीजें धोया है, ये कहां से निकला, वो आए बताए मुझे। और आप ये कह रहे हैं कि मिसवाक करना सुन्नत है और चेहरा धोना फर्ज है, ये डिफरेंस आपने किस बुनियाद पर किया? आप मिसवाक को फर्ज क्यों नहीं कह रहे हैं, आप कुल्ली को फर्ज क्यों नहीं कह रहे हैं, वजू में आप नाक में पानी डालने को फर्ज क्यों नहीं कह रहे हैं, आप किबला रुख बैठने को फर्ज क्यों नहीं कह रहे हैं? नहीं कह सकते आपके पास दलील नहीं, उसके लिए एक किलो की दलील चाहिए और दलील है वहां छोटी, इसलिए नीचे उतरना पड़े और उनके दावे के लिए बड़ी दलील की जरूरत। तो बड़ी मुश्किल से इन मुकर्रमीन ने कुरान और हदीस में मेयार मुतय्यन किए कि फर्ज का दावा करने के लिए कितनी बड़ी दलील की जरूरत, सुन्नत का दावा करने के लिए कितनी बड़ी दलील की जरूरत, वाजिब का दावा करने के लिए कितनी बड़ी दलील की जरूरत। तो ये चार स्कूल्स हैं जिन्होंने अपनी अपनी मेहनत के जरिए कुरान और हदीस पर बेपनाह गौर खोज करके जो इश्तिहाद और इस्तेमाल के जरिए मुस्लिम अवाम कवानीन दी। एक मुकन्निन अबू हनीफा है रहमतुल्लाह अलैह, एक मुकन्निन इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, एक मुकन्निन इमाम अहमद इब्ने हंबल है, एक मुकन्निन इमाम मालिक है। ये चार स्कूल्स हैं जिसका जी चाहे जिससे इलाज कराए। ये डॉक्टर्स हैं, जैसे आप आपका दिल चाहे एलोपैथी में इलाज कराए, आपका दिल चाहे होम्योपैथी से इलाज कराए,
आपका दिल चाहे बीमारी में आप इलाज कराएंगे, आपका दिल चाहे वैद्य से इलाज कराएंगे। चार तरीके इलाज मार्केट में, एक वैद्य बैठा हुआ, एक डॉक्टर बैठा हुआ, एक हकीम साहब बैठे हुए, एक होम्योपैथिक वाला बैठा हुआ। आप हैं बीमार, आपकी तबीयत, आपके शहर में अगर डॉक्टर ही मिलता है, हकीम साहब है ही नहीं, तो मजबूर है आप डॉक्टर से इलाज करें। आपके शहर में अगर होम्योपैथिक के अलावा कोई है नहीं और आपको उसी का इलाज शुद्ध बैठता है, तो आपको उसका इलाज कराना पड़ेगा। आप सबका चाह, डॉक्टर का मंशा, होम्योपैथिक वाले का मंशा, हकीम साहब का मंशा, वैद्य का मंशा, मरीज को ठीक करना है, लेकिन इलाज के तरीके अलग अलग। हकीम माजून देता है, डॉक्टर इंजेक्शन लगाता है, वैद्य जो है वो सुकूफ और पाउडर देता है, होम्योपैथिक वाला छोटी छोटी जवानी के बराबर बराबर गोली देता है, कोई भी मरीज कोई गोलियां देगा उसी में मिला देता है अल्लाह जाने के। बाद में तो मुझे कह रहे थे कि अगर हम आपको ये बता दें कि होम्योपैथिक वालों के इलाज का तरीका क्या है और उनकी थ्योरी और वो क्या तर्क है जिस तरह वो इलाज करते हैं, तो आप कभी कयामत तक इलाज नहीं कराएंगे, इतना गंदा इलाज। एक होम्योपैथिक का ही डॉक्टर मुझे कह रहा था, गलत तो सही हो जाए, मेरा सब्जेक्ट नहीं है ना, मैंने पढ़ा, लेकिन उसने मुझे ये कहा कि अगर आपको मैं ये बता दूं कि ये दवा कैसे बनती है, तो आप मर जाएंगे, कयामत तक इस्तेमाल नहीं करेंगे। ऐसा उनका तरीका है। आपको सही कह रहा है गलत में नहीं जानता, मैं तो उसका फल ना कुछ कर रहा हूँ, मेरा सब्जेक्ट नहीं है ना, मैंने उस फल को पढ़ा। दोबारा मैं तो ये अर्थ कर रहा था कि एक आदमी को जिससे चाहे वो इलाज कराए, सबका मंशा आपकी तबीयत। आप एलोपैथिक वाले की चीज देने की ताकत रखते हैं और उसकी दवा आपको शुरू करती है, ठीक है, इंजेक्शन लगाएंगे। अगर आपको वो ठीक नहीं लगती, आपको तो मजा आता है हकीम के बाजू में और हकीम के खबीरे में कि वो लजीज होता है, हमको वो इलाज, तो आप वो इलाज करें। होम्योपैथिक वाले की गोली अच्छी लगती है, वो इलाज करें। उधर वो वैद्य साहब भी कुछ घोंट रहे हैं बैठे हुए, अगर वहां जाना है तो वहां चले जाइए, वो कड़वे रोजे सुकून आपको खिलाएं। तो जिससे चाहो इलाज करा लो, सबका मंशा आपको ठीक करना, आपके ठीक करने के लिए वो बैठे हुए। ये मंशा नहीं है कि तब हकीम मारना चाहता है, डॉक्टर गिराना चाहता है, ऐसा नहीं। हर आदमी अपने पेशेंट को ठीक करना चाहता है, जिसका जिससे लगता था, या अपने शहर में जिसका इलाज मुहैया हो वही तो आप कराएंगे। तो हनफी स्कूल, शाफी स्कूल, अंबली स्कूल और मालिकी स्कूल मौजूद है, जिसका जी चाहे उसकी इब्तदा कर लीजिए, वो आपको जन्नती में पहुंचा देंगे। जिसके कानून बचाओ अमल कर लो, चारों हक हाँ। ऐसा नहीं है कि हनफिया ही हक है और शवाब में बातें या नहीं। अगर आपको नमाज शवाबे के तौर पर पढ़ना है, वो नमाज भी आपको जन्नत में पहुंचा देगी। और अगर आप नमाज मालिकिया के तौर पर पढ़ना चाहते हैं, हाथ छोड़कर, वो अपनी बात। अगर शवाबे के तौर पर पढ़ना है, वो यहाँ हाथ मांगते हैं, तब भी आप जन्नत में चले जाएंगे, हुजूर ने ऐसे भी पढ़ी। और अगर आप हनफिया के तौर पर यूं हाथ मांगेंगे, तब भी जन्नत में चले जाएंगे, हुजूर ने यूं भी पढ़ी। और अगर आप मालिकिया के तत्व पर ही छोड़कर पढ़ना चाहेंगे, हाथ मांगेंगे, तभी आप जन्नत में चले जाएंगे। अपना अपना तरीका है। वुज़ू की बहुत सी अदाएं हैं, किसी ने कोई वक्त की अदा ले ली, किसी ने किसी वक्त की अदा ली। नमाज के लिए मॉडल चलते हैं, यानी जब घड़ी बनी थी कितनी बड़ी और अब पैंट में आ रही, आइए भी पैंट में घड़ी, पहले जब बनी थी तो इतनी बड़ी थी, जब फर्स्ट मॉडल आया होगा तो कितनी बड़ी घड़ी हो, लेकिन अब घड़ी बनते बनते छोटी सी हो। तो इस्लाम में नमाज जब पढ़ी तो ऐसा नहीं है कि जो नमाज हम पढ़ रहे हैं पहले दिन हुजूर ने ऐसे ही पढ़ी, पहले दिन उसका मॉडल अजीब था। अगर ऐसे आज कोई नमाज पढ़ेगा तो मस्जिद का पिटाई खाएगा। उसका जो फर्स्ट मॉडल था वो मॉडल तो ऐसा था, बात कर लेते तो अरे भाई सुन्नत फर्ज हो रहा है, कितनी रकात हो गई, वो कहते अरे सुन्नत पढ़े पढ़े अब तो एक ही रकात हुई है, बात कर लेता, अब जरा बात करना, मिठाई करनी जाएगी अगर कोई बात कर ले। तो नमाज जिस पोजीशन में इस वक्त है, ये उसका लास्ट की एडिशन है, लास्ट की मॉडल है। अगर उसका फर्स्ट मॉडल देखेंगे आप, तो फर्स्ट मॉडल में अजीब तरतीब है। तो बनते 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 हुजूर के इंतकाल से कोवैन इंतकाल से पहले पहले जिस चीज का जो मॉडल है वो लास्ट की मॉडल। किसी इमाम ने किसी वक्त का ले लिया, किसी ने किसी वक्त का ले लिया, वो कह रहे नहीं साथ छोड़ के भी पड़ी गई, वो कह रहे नहीं यहाँ बांध के भी पड़ी गई, अब पड़ी तो हर तरह गई है, लेकिन किसी ने 1947 का ले लिया, किसी ने 1947 का मॉडल ले लिया, किसी ने 1946 का ले लिया, किसी ने 45 का ले लिया, कोई अभी 1922 का ही मॉडल लिए हुए। ये तो अपना अपना तरीका है, लेकिन वो तरीका उसूल के तरीके से बाहर नहीं है।
वो जो भी लिएगा उसे हदीस पेश करनी पड़ेगी कि हुजूर ने ऐसा किया है लेकिन लिया है। हनफिया का तरीका यह है कि हुजूर के इंतकाल से थोड़े पहले तक जो पोजीशन थी वो बोले, इसलिए वो ये कहते हैं हो सकता है पहले वाली पोजीशन मंसूख हो गई। तो ये चाय स्कूल है जिसकी चाय इतवा करें, हमारे यहाँ चूंकि हनफी तर्ज पर मसला बताने वाले मौजूद हैं, उन्हीं की किताबें मौजूद हैं, उन्हीं के फजला मौजूद हैं। अगर हम शवाबे के मसलक पर या हनाबिला के मसलक पर अमल करना चाहें तो हनाबिला आलिम हैं कब, उनकी किताबें हैं कब, जब वो दवाई नहीं मिल रही है, वो लॉयर ही मौजूद नहीं है तो उनका इलाज हम किस तरह। तो जो पर्याप्त हैं जो मुहैया है उन्हीं का करें, ज्यादा जिन मुल्कों में हनफी उलमा है हनफी किताबें वो ज्यादातर हनफी है, इसलिए वो कहाँ से लाएंगे। मान लो जकात के मसले में जरूरत पड़ गई तो कहाँ जाएं, उनको मालूम ही नहीं, उनको तो हनफी मसले मालूम है हनफी किताबें, तो हनफी का ही इत्तेबा करो। हराम वो भी नहीं, वो भी जन्नत में पहुंचाने वाले हक है और कुरान हदीस से साबित शुदा है। तो ये चार स्कूल है, हनफी स्कूल, हम्बली स्कूल, मालिकी स्कूल, शाफी स्कूल, ये चारों कवानीन के बाब में स्कूल है, चाहे वो इबादत का कानून हो, चाहे मामलात का कानून हो या माशरत का कानून हो, इन तमाम कवानीन में हम इन इमामों के मोहताज है। हाँ, इनमें से जिसका कानून तुम्हें मुहैया हो मिल जाए, तुम्हारी मुनासिबत उनसे लगती हो तो ठीक है, उनकी इत्तिबा कर लो सबके सब। खैर, यहाँ तक जो गुफ्तगू हो रही थी ये मेरे मौजूद से बाहर है, ये तो मैं अपने अगले चैप्टर से जोड़ लगाने के लिए जिक्र कर दिया कि अकायद है और इबादात है और मामलात है और माशरत है और अखलाकियात है, और अकायद में दो स्कूल हैं और इबादात और मामलात और माशरत इनमें चार स्कूल है। मुझे तो अपना सब्जेक्ट जिक्र करना है कि पांचवा पॉइंट अखलाकियात, अखलाकियात में भी चार स्कूल, जैसे मसाइल में और मामलात और माशरत और इबादात में चार स्कूल थे और अकायद में दो स्कूल थे, इसी तरह अखलाकियात में चार स्कूल है, एक चिश्ती स्कूल, एक कादरी स्कूल है, एक सौरवर्दी स्कूल है, एक नक्शबंदी स्कूल। वो सूफिया के, पीरों के, शुयूख के जो सलासिल अरबा हैं, जो तसव्वुफ की जान है, जिनसे तसव्वुफ चला, जिनसे लोगों की इस्लाह के तरीके निकले और जिन्होंने अपनी खानकाह में बैठकर हजारों इंसानों के अखलाक की इस्लाह की और उनसे रजाए को निकाला और उनको मोहल्ला में फजाए किया, इसलिए कि साधु और सूफी और बुजुर्ग और पीर और शेख का फरीदा ही है कि वो अपने जेर तरबियत अपराध से बुराइयों को निकाले और भलाइयों को अच्छाइयों को पैदा, जो अखलाक रजीला है उन्हें निकाले और जो अखलाक फाजला है वो उन्हें पैदा करे। जैसा कि एक हिंदू शायर ने कहा कि साधु ऐसा चाहिए जैसे सुबह साठ साल को किरण करे भूसा दे हुआ। साधु में, पीर में, संत में, सूफी में, शेख में ये सिफत होनी चाहिए जैसा कि सूफ में बोल। सूफ से मुर्गी का सूफ मुराद नहीं है, सूफ से मुराद वो बांस की खपचियों से बना हुआ वो पॉट है जिसमें औरत गेहूं या जवारी लेकर फटकती है। उससे क्या होता है, जो पोचे पोचे दाने हैं, जो शादाब में या खोखले हैं और जो भूसा है वो बाहर निकल जाए, वो ऐसा पटकती है, हाथ लगा लगा के पटकती है सारे पोचे दाने और भूसा बाहर निकल जाता है और ठोस ठोस दाने, शादाब शादाब दाने, भरे भरे दाने, गठे गठे दाने अंदर करती है, करता है वसू और जो पोचे पोचे दाने भूसा है उनको उड़ा देता है। तो शायर कह रहा है कि पीर की सिफत ये है, सूफी की सिफत ये है, वो अपने तौर पर संत बोलते हैं, साधु बोलते हैं, तो कह रहा साधु ऐसा चाहिए जैसे सूफ सुबह, जैसे सूफ की आदत होती है, क्या आदत होती है, साथ साथ को ग्रहण करे, यानी अच्छे अच्छे दानों को वो अदर करता है और भूसा भी उड़ा है और जो खराब खराब दाने या भूसा है, कंकर है या तिनके है उनको उड़ा दे। तो पीर की सिफत और शेख की सिफत यह होनी चाहिए कि वो अपने मातहत जो अपराध उसके यहाँ खानखा में फिर इस्लाह है, इस्लाह के लिए आए हैं, वो उनको मोहल्ला फिर फदाए करें, अच्छे अच्छे अपराध, सच बोलना,
सहाबत मोहब्बत, ये जो अखलाक फाजिला है वो अखलाक फाजिला उन्होंने पैदा करें, और जो रटाए हैं कीना है, हसद है, चोरी है, झूठ है, ये जो अखलाक रजीला है उनको निकाल, उनको ऐसी तरकीब बताए कि वो किस तरह निकलेंगे वो निकाल। और ये पूछे भी उससे, वो चूंकि उसका डॉक्टर उसका मुआलिज उससे पूछे कि शेख साहब हमारे मुरीदीन अंदर क्या है, तो उसे इलाज बताना पड़ेगा। अगर वो इलाज नहीं बताता तो उसे शेख किस रखा साहब हमारे को बिल्कुल दिल नहीं लगता, हम मीनार बांधते दुकान को दिल चला जाता है, दिल एक जगह थोड़ी रहता, माला तो कर में फिरे और जीव फिरे मुखमान और मनुआ तो जग में फिरे ऐसे सुमरना शायद कह रहा है तुम्हारा तो कर में फिर तस्वीर तो हाथ में घूमती और जबान मुंह में घूमती रहती, अल्लाह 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 इस पे गाना चल रहा है और अंदर चल रहा है जबान पे अल्लाह अल्लाह, माला तो कर में हिंदी में कर हाथ हो गए, माला तो कर में फिर माला तस्वीर हो गए, माला तो कर में फिर और जी फिरे मुख माए मुख कहते मुंह को और जी कहते जबान को, जबान मुंह में फिर रही और मनुआ तो जग में फिर रहे, तस्वीर चल रही है जबान चल रही है और दिल जगह जगह फिर रहा है, वो ठिकाने नहीं, वो अल्लाह की तरफ मुतवज्जे भी नहीं, जो शख्स ऐसे माला घुमाए कि हाथ तो उंगली घूम रही है और जबान भी घूम रही है लेकिन दिल काबू में नहीं है, वो तो इधर उधर देखता फिर रहा है कि आज टीवी पे क्या प्रोग्राम आ रहा, मन हुआ तो जग में फिर। तो आगे शायर कहता है ऐसे सुमरण नाय इसको इबादत और जिक्र नहीं कहते, जिक्र तो वो है कि दिल से दिल को आपने एडजस्ट नहीं किया, दिल को खुदा की तरफ मुतवज्जे नहीं किया तो माला फेरत जुग भया फिरत मन का फेर, माला फेरत जुग भया सदिये गुजर गए तस्वीर घुमाते घुमाते, माला फेरत जुग भया फिरत मन का फेर, तू मन का डार के मन का फेर, वही कह रहा है हाथ की तस्वीर घुमाते तो सदिये बीत गई, तुम ये हाथ की तस्वीर को छोड़ दो और दिल की तस्वीर को फेर, दिल की तस्वीर जिस दिन फेरोगे तो एक ही तस्वीर में वो अनुवाद देखोगे, एक करोड़ों तस्वीरों से कुछ नहीं, माला फेरत जुड़ भया फेरा न मन का फेर, दिल की खराबी तो निकली गई उसकी चाल बात की तो अभी अंदर ही घुसी हुई है, माला फेरत जुड़ भया फेरा न मन का फेर, तू मन का डार मन का कहते तस्वीर को और मन का कहते हाथ को, तो हाथ की तस्वीर फेंक दे और दिल की तस्वीर घुमा, ये कह रहा है शायद माला फेरत जुग भया फेरा न मन का फेर, तू मन का डार के मन का फेर, तवज्जो के साथ जब तक काम नहीं हो, अगर जी हमारा कहना तो ये शायद ने कहा ठीक है वो कह रहा है उनके यहाँ भी इबादत के ढंग है, लेकिन हम तो अपने जेर इसला लोगों को कहते हैं कि शैतान के चक्कर में मत आना और माला पर फेंकना, चाहे भी दुनिया में फिरे उधर लगे या ना लगे तब भी लिए रहना, इसलिए कि आज इधर उधर फिरेगा कभी तो आएगा, अगर 100 दानों में से एक दाने के वक्त मुतवज्जे रहा लग गई लॉटरी, और लॉटरी जहां लग गई तो एक की लाख निकाल, ये मैं समझ लेना है मैं लॉटरी को जायज करार दे रहा हूँ, मैं तो एक तस्वीर दे रहा हूँ, जैसे दुनिया में 1 रुपया लगा लो तो लाख रुपए निकल आते हैं लॉटरी को जायज नहीं कह रहा, मैं एक मिसाल एग्जाम्पल दे रहा हूँ लॉटरी के जरिए, ऐसे ही हम सैकड़ों सर्दी लगा रहे हैं, रुकू लगा रहे हैं, तिलावत लगा रहे हैं, तस्वीर लगा रहे हैं, हर चीज लगा रहे हैं, पता नहीं कोई लगेगी ये नहीं, ज्यादातर तो लगी नहीं, लेकिन अगर एक सज्दा लग गया, एक रुकू लग गया, एक रोजा लग गया, 30 रखे थे 29 बेकार चले गए कबूल नहीं हुए, लेकिन एक कबूल हो गया, वो एक इतना दिलो आया घर में ढेर लगा, तो तस्वीर फेंको मत, वो तो कह रहा है कि मन का डार के मन का इसे बैठ को फेंकेंगे नहीं, ये तो मुज़क्किर है अल्लाह की याद दिला, जब हाथ में होगी तो जरा तो हिले, ठीक है कुछ दिन तो हिलेगी लोगों को दिखलाने के लिए फंदे में फांसने के, इसीलिए बाद कहते कि तस्वीर यूं मत पड़ा करो अंदर यूं, इसलिए लेना है इधर को डालो ताकि कहने का जहन पैदा हो, इधर को डालो अंदर का वो असल में हो यही रहा कि हम इधर को ले रहे हैं तो लेना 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 लेना, तो इधर को डालो और पता भी चलता है कि ऐसा ही है, इसलिए तस्वीर का तस्करा तो है कि रिवायात
लेकिन पढ़ने का तस्करा है तो उसमें यह है कि हजरत अबू हुरैरा बिस्तरे के ऊपर बैठे हुए हैं और खजूर की गुठलियां इकट्ठी रखी और उनको पढ़ पढ़ कर किसी को नीचे डालो और जब वो इकट्ठी हो जाती है तो उनका खाते फिर उठा के ऊपर रखे तो मालूम हुआ यूं नीचे को डाला जाता है। इधर को डालोगे तो देने का दहन खत्म होगा। आज बाबा चीजों से देने का भी अंतर तुम्हें होता है। आज अगर आपके अपने मकसद देखे तो मैंने मुबारकबाद दी आपके मुदारिसीन को कि हमारा दिल खुश हुआ कि बहुत दिन से ब्लैक बोर्ड चल रहे थे तुमने ग्रीन बोर्ड डाला। इसलिए कि ब्लैक का लफ्ज इतना खतरनाक है कि काला सुनते सुनते पहले तो वो काला गाली है ब्लैक ब्लैक और फिर जहन भी काला ही हो जाता है सुनते सुनते। तो एक ऐसा रंग काय को शिफ्ट करके वैसे भी काला रंग दोषक कर दोषियों के कपड़े काले और ग्रीन रंग जन्नतियों का रंग है। पर हमने भी जिक्र किया उनके कपड़े खुजर हरे होंगे सब्ज होंगे। तो पहले से ही काले का काय को और आपके मुल्कों में तो ठीक ही नहीं है इसलिए कि दो बच्चे काले बैठे दो गोरे बैठे हम उनकी हटा पूरी आप बोलेंगे ब्लैक बोर्ड वो समझेगा मुझे कह रहे हैं ब्लैक। इसलिए मैंने कहा बहुत खुशी हुई मुझे कि ब्लैक बाबा आदम के जमाने से ब्लैक बोर्ड चले आ रहे हैं अब आपने एक करवट ली और ग्रीन बोर्ड आप लाए ताकि दर्शका में से क्लास में से ब्लैक का लफ्ज ही निकल जाए हमारी जबानों से भी निकल जाए जो हम ब्लैक बोल बोल कर दिल भी ब्लैक कर लिए अपने आप को भी ब्लैक कर लिए और जो बेचारे ब्लैक थे उनको गाली देते हैं दिन भर। तो छोड़ो उसे ग्रीन बोल। तो ये तस्वीर मुजक्किर बनती है लिए रहोगे तो कभी तो ख्याल आएगा। चलो इस 100 दाने में से 99 जो घुस पढ़े आपने बेगौरी के साथ ये तवज्जो ही के साथ और मनुआ जग में फिरता रहा लेकिन अगर एक दाने के वक्त भी मनुआ कंट्रोल में रहा दिल खुदा की तरफ मुतवज्जो हो गया और एक दाना कबूल हो गया जो अल्लाह का आता तो काम बन जाए। तो जिन लोगों ने ये शेर कहा है कि दर दस्त तस्वीर वो दर दिल गाँव खर ऊंच ऊंची तस्वीर चे धारा जाता है यानी तस्वीर तो लिए हुए हाथ में और दिल में गधे और घोड़े और कुत्ते और दुकान का तस्वर है तो इस तस्वीर से क्या फायदा। अगर खानी ने कहा कि ये मिश्रा हमें पसंद नहीं ये मिश्रा बदल और इन गाँव के दर दस्त तस्वीर व दर दिल गाँव खर ऊंच ऊंची तस्वीर हम धारा दस्त कैसे कह रहे हो कि ये बेकार है ये भी असर रख सोचते रहो जो तुम्हें सोचता हूँ मगर इसमें पढ़ते रहो 1 साल में नहीं 2 साल में नहीं 3 साल में नहीं 4 साल में नहीं अरे 50 साल में नहीं 60 साल में नहीं लेकिन जब पैर कवर में जाने लगेंगे तब तो मन में ठिकाने पे आगे आ जाएगा नहीं आ जाएगा। जवानी तौबा कर दम पेश है पैगम्बर वक्त पीरी गुर्गुजादा हम सबक परहेजगार बुढ़ापे में तो भेड़िया भी परहेजगार बनकर वो भी आके बंधन में बैठा रहता है जानवर महीना है तो लपक ले। तो चलो शुरू में हम लोगों को तस्वीर दिखाने के लिए पढ़ेंगे तो मौल साहब तो बड़े लाके शामिल है चलो इनके दामन से वाबस्ता हो जाए। बाकी लोग कह रहे थे कि मौलवी कहते हैं इसराफ करना ठीक नहीं है ज्यादा खर्च मत किया करो तो ये इतने बड़े बड़े कुर्ते काय को सिलवाते हैं इतने 1 मीटर कुर्ता लटक रहा है इसमें तो 2 बच्चों के कुर्ते बन जाएंगे तो ये इसराफ नहीं है और हम जरा 1 चिराग भी ज्यादा चला दे तो क्या इसराफ है। अरे और ये कुर्ते लंबे लंबे ये इसराफ नहीं मैंने कहा असल में वो लंबे कुर्ते इसलिए बनाते कि लोग उनके दामन से वाबस्ता है सैकड़ों लोग वाबस्ता है तो दामन पकड़ने को तो चाहिए जब लोग उनके दामन से वाबस्ता और तुम तो लोगों से ऐसे भागते हो कि किसी को अपने दामन में क्या छुपा दे तुमने तो दामन अंदर करके इंसर्ट कर दिया है कि कहीं कोई मुझसे लटक के चला ना है। तुम तो किसी को सहारा देना ही नहीं मानते इसे तो 50 को सहारा देना है तो वो तो लंबा कुर्ता रखे कोई इधर पकड़ लेगा कोई उधर पकड़ लेगा कहते हम तो हजरत आपके दामन से वाबस्ता तो हजरत के दामन होता नहीं वाबस्ता होंगे अगर हजरत इंसर्ट किए होंगे तो वाबस्ता कौन होगा दामन लटके तो कोई वाबस्ता हो दामन तो पैंट के अंदर घुसा हुआ जब अंदर घुसा हुआ तो लटके नहीं कर पैंट तक घुसा ही काय से लटके करते रहो आज लिया कर जी होगी कल जाकर थोड़ी तवज्जो तो आएगी इसलिए किसी के परेब में आकर इबादत छोड़नी नहीं चाहिए कोई कहे निकलावा है फलाने का आशा है www.attableague.com तो चाहे वहाँ मत करो मगर तस्वीर सराहने पर रख लो जब करवट लोगे तो देखोगे कि हाँ ये तस्वीर है जिसके अल्लाह का नाम पढ़ा जाता तो अल्लाह का तस्वीर आएगा यही बहुत है तुम्हारे अगर पढ़ने की तौफीक नहीं होती
जरा तस्वुर करिए थोड़ा उनसे भी वो खुश हो जाएंगे कि बंदे ने मेरी तरफ देखा उसे। खैर मैं कह ही रहा था कि ये अखलाकियात के भी चार स्कूल हैं जो लोगों की इसलाह करते हैं, उनमें से बुराई भी निकालते हैं और भलाई उनमें पैदा करते हैं। वो बताते हैं कीना कैसे निकलेगा, कपट कैसे निकलेगा, कैसे निकलेगी हिम्मत, कैसे निकलेगी सच्चाई, कैसे आएगी उसमें धन, कैसे आएगा ईमानदारी, कैसे आएगी लोगों पर शफकत, कैसे आएगी मोहब्बत, कैसे आएगी खिदमत का जज्बा, कैसे पैदा होगा। वो बताते हैं, जो लोग ये बताते हैं वो अखलाक सुधार जमात के लोग हैं, वो अखलाकियात को सुधारते हैं। और इस्लाम की पांच चीजों में से जिसमें इस्लाम जिनका मजमुआ है उसमें से एक चीज अखलाकियात। जब अखलाकियात है तो अखलाकियात के भी कुछ रूल होंगे, कुछ कानून होंगे, उनके सिखाने का तरीका होगा। तो जो लोग उसके तरीके के इमाम समझे गए और जिनसे सिलसिले चले और आज इन सिलसिलों में लोग बैठ होते हैं और इन सिलसिलों के बुजुर्गों से अपनी इस्लाह लेते हैं, तो ये चार सिलसिले, एक चिश्ती सिलसिला है और एक सौरवर्दी सिलसिला है, एक नक्शबंदी सिलसिला है और एक कादरी सिलसिला है। ये चार सिलसिले हैं जिनको सलासिले अरबा कहते हैं। आपका दिल चाहे अपने अखलाकियात की इस्लाह और अपने दिल से बुराई निकालना, ये जो बातें की इस्लाह है, जाहिर के अमाल पे ठीक करने में तो सब लगे हुए, कम नमाज बिगड़ गई, कम नमाज सुधर गई, कम मकरूह हो गई, कम बोला बात हो गई, इसके सुधार में तो सब लगे हुए, लेकिन इसके सुधार में भी तो लगो कि जो बीमारियां अंदर भरी है, झूठ क्यों नहीं छूटता, धोखा देना क्यों नहीं छूटता, इसकी भी इस्लाह करनी है। अगर आप इसकी इस्लाह नहीं करेंगे तो आप जन्नत नहीं पा सकते। हुजूर ने बताया मन वर्षा पल है सभी, जिसने धोखा दिया वो मेरा नहीं। आशिक के लिए तो मौत है इस जुमले में, ये हुजूर फरमाया मेरा नहीं। हुजूर मदीने के बाजार में निकले, एक साथ गंजे का ढेर लगाए हुए और बैठे हुए बेचने के लिए बैठे हुए, हुजूर ने हुजूर बाजार भी जाते थे लोगों की हालत देखने के लिए कि क्या पोजीशन है। हजरत उस्मान गनी तो हजरत उमर के जमाने में फूड कमिश्नर थे, वो बाजार में देखते थे कि तराजू लोग गलत तो नहीं रखे, कम तो नहीं तोड़ रहे हैं, सड़ा गल्ला तो नहीं बेच रहे हैं, सड़े फल तो नहीं बेच रहे हैं। उसकी जिम्मेदारी है जो फूड कमिश्नर हो मुख्तलिफ पौधे हो। हजूर जब मदीने निकले तो देखा कि गले का ढेर है और एक आदमी बैठा बेच रहा है, हजूर ने आस्ती चढ़ा तो गले के ढेर में हाथ डाला, हाथ डाला तो अंदर भी गिरे थे ऊपर से, हजूर ने निकाल दिया कि ये गिरे अंदर और ऊपर से गिरे, लोगों को धोखा देने के लिए बैठे। चलो मन वश फल ऐसा रहेगा जो हाँ लोगों को धोखा दे दो मेरा नहीं। हजूर ने कहा वो रात कल्ला हमारा कर रह गया, थोड़ी सी शर्म पड़ गई थी, गुंडा बांधी हो गई थी तो क्या पीले हो गए थे, हजूर ने कहा पीले हो गए थे तो पीले ऊपर ये पीले अंदर का तो छुपा है, छोटे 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 पान तो रखते हो अंदर छुपाते हो, बड़े बड़े दलदल लगा देते हो ताकि तुम समझे कि पूरी गड्ढी में बड़े बड़े पान कटा है नहीं कटा है धोखा देने वाला। हजूर ने कहा मैं कब कह रहा हूँ बारिश नहीं हुई थी और गुंडा बांधी हुई थी, लेकिन जब गला ऊपर का गीला तो उसे अंदर घुसा दिया और अंदर का सूखा ऊपर कर दिया, ये धोखा है। मैं कहा शाम जो किसी को धोखा दे वो मेरा नहीं, हमारे तरीके के खिलाफ ये इस्लाम का मान, ये जो है कि क्या ये इस्लामी है। अगर किसी ने गुस्सा किया और आकर नमाज पढ़ी जल्दी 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 नमाज पढ़ी, हुजूर ने कहा नमाज दोबारा पढ़ो नमाज, अब वो बार बार पढ़ रहे, फिर आपने हुजूर ने कहा दोबारा पढ़ो नमाज, दोबारा पढ़ो नमाज, वो इत्मीनान से नहीं पढ़ रहे, ताकी अरकान छोड़ रहे। जब उन्होंने कहा हजरत इससे अच्छी मुझे पढ़ना आती नहीं आती मुझे पता, तो हुजूर ने बताया इत्मीनान से सजदा करो, इत्मीनान से रुकू करो, ये मुर्दे की ठोकरें मत लगाओ, जल्दी जल्दी इस तरह पढ़ो। तो ये इस्लाह, ये तरबियत, तो ये जो चार सिलसिले हैं आप चाहे चिश्ती सिलसिले, तरीके थोड़े अलग अलग हैं। मसलन डॉक्टर ही आप डॉक्टर के पास जाएं और उससे दवा लाएं तो उससे पूछे डॉक्टर साहब परहेज क्या, अरे का लकड़ का पत्थर का सब आदम हमारी दवा में परहेज मरे कुछ बस दवा खाते हैं और हकीम की ना तो पचास फेरिस्त लगा देगा वो कि मेरी दवा में फायदा जब होगा, ये मत करना वो मत करना वो। अब अपनी अपनी बात, आपको हकीम का इलाज पसंद है तो परहेज करें, डॉक्टर परहेज नहीं करा, जो परहेज के चोर होते हैं उन्हें परहेज पसंद नहीं है तो वो कहते हैं चलो मुझे डॉक्टर का करा, इसलिए उसके यहाँ परहेज है नहीं और है तो कम है। वैद्यों के यहाँ बहुत, हकीमों के यहाँ बहुत परहेज और
में बैठने वालों के भी मरीज डॉक्टर यहाँ यह परहेज है नहीं, और अगर बाल मर्दों में परहेज है तो परहेज कम वो ज्यादा तवज्जो इस पर देते हैं कि मेडिसिन को ज्यादा से ज्यादा मेडिसिन, और जब ऐसा देखो कि कोई जगह खराबी हो गई है उसी की बात है, ये मेडिसिन से सुखाने उगाने जरूरत है, काटे में ऑपरेशन उनका तरीका इलाज ही है। और जिसको जो भी पसंद आता है तो चिश्तिया में यहाँ ये है कि चिश्तिया ये कहते हैं परहेज करना पड़ेगा, मामला सही रखना पड़ेंगे, माशरा सही रखनी पड़ेगी, अगर जरा भी गड़बड़ हो जाएगी हमारे जिक्र आसार बाहर ले जाएंगे, उनकी आप बेहद पकड़ और जिक्र जहरी कराते हैं जोर से कराते अल्लाह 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 ऐसे कराएंगे डर लगवाएंगे। उनका एक तरीका इलाज है जिसे सूट करता हो वो चिश्तिया के सिलसिले में जिक्र आसार ले ले, उनकी पाबंदी करे और परहेज करे। लेकिन दूसरे लोगों के यहाँ नक्शा वो जोर से जिक्र, वो कहते हैं आवाज अगर निकली तो फिर जबान को ताली से चिपका लो यो और फिर अल्लाह अल्लाह करो तुम्हारे कान भी न सुने। अगर तुमने भी दूसरा तो गया उधर चिश्तिया ने आते थी जोर जोर से बाद करते हैं कि महले वालों को भी सोने दे, खानखाओं में जाकर देखो चिश्ती सिलसिले की खान पा जय तनाधन दर्द हो रहा। लेकिन उन लोगों के यहाँ नक्श बन दिया कि यहाँ तो आप जोर से जिक्र कर ही नहीं सकते, उनका तरीका इलाज यह है कि बिल्कुल साइलेंट जिक्र होगा, आवाज नहीं निकाल सकते। और उनके यहाँ यह है कि मेडिसिन पर मेडिसिन लेते हो, वो कहते हैं परहेज तो आदमी थोड़ी बहुत करता है, ये मेडिसिन डट के थोड़ी ठीक हो जाए। देखिए बाकी लोग ये कहते हैं मेडिसिन चाहे कम लो परहेज ज्यादा करें, उनका तरीका इलाज ये है मेडिसिन चाहे कम लो बल्कि अगर नहीं लोगे तो चलेगा मगर परहेज डट के करो। और बाद लोग कहते हैं अजी यहाँ हमारी दवा में सब कुछ है लकड़ा कम पत्थर, बाद चूरनों पर लिखा रहता है कि हमारा चूरन खा लो पत्थर भी खत्म कर दिया लिखा रहता है, करता मरता कुछ नहीं लिखना का क्या जाता। तो उनके यहाँ ये है कि आप इतना जिक्र करो, इतनी तिलावत करो, इतनी तन्हाई इख्तियार करो, रोशन अश्मी इख्तियार करो कि वो कुछ तुम्हें ठीक कर देगा थोड़ी बहुत, बस परहेजी को वो खुद ही उड़ा देगी दवा। अपना अपना करना जो चाहे नक्शबंदिया में बैठना चाहे चिश्ते चारों सिलसिलों की दवा इस्तेमाल कर, ऐसे भी हैं कि सलाह से अरबा में बैठे खैर यहाँ तक तो तमीम थी, यहाँ तक तो तमीम थी, अब असल तकरीर ये है कि इन चारों सिलसिलों में इस्लाह के जो चार तरीके लाए हैं वो चारों के चारों रोजे की बगल में तक। फोर पॉइंट्स चारों गया, चिश्तिया हो नक्शबंदिया हो कादरिया हो सोहरवर्दिया हो, चार तरीके सबको इख्तियार करने पड़ते हैं जब जाकर बोली की इस्लाह होगी, वो चारों तरीके अपनी क्रमिक शक्ल में रोजे की बगल में लगे हुए रोजे के पास। अब इसकी तकवीर फिनिश, इसलिए मैं कहता हूँ रमजान में तकवीर द्वार बाद होनी चाहिए। लेकिन जो जो कमर्शियल तबका है वो कैसे मैं इसको बैठेगा, उसे दुकान पे जाना है तजार करनी इसलिए लोग कहते हैं जुमे से पहले, जुमे के से पहले इतना वक्त है कि एक पान बना के मुंह में रख तो वक्त खत्म असर के बाद, तो असर के बाद लोगों को दुआ करनी हमें खुद करनी, हम अपनी दुआ की वजह से बैठ कैसे छोड़ देंगे, कहो आज ही कबूलियत का दिन हो। तकलीफ रह गई कि वो चारों सिलसिले जिस तरह इलाज करते हैं वो रोजे के पास हैं, रोजा उन्होंने भी रोजे से ही सीखे, वो चारों लेकर आया है रोजा, इसलिए रोजे को अहम तरीन इबादत करार देते हुए कुरान ने कहा कि तुम लअल्लकुम तत्तकून, चूंकि इस्लाह के चारों तरीके रोजे के पास मौजूद हैं, अगर तुम उसको इख्तियार करोगे और उस तर्ज पर रोजे की पाबंदी करोगे तो तुम हो सकता है मुत्तकी बन जाओ, वली बन जाओ, परहेजगार बन जाओ। जी तो वो जब आप खानखा जाएंगे तो खानखा वाले आपसे चार बातें करें कि भाई देखो खानखा में अगर रहना है अपनी इस्लाह अगर करानी है
तुमको मुत्तकी और परहेजगार बनना है तो तुम्हें चार काम करने पड़ेंगे। वो चार काम बीच बीच कम गुफ्तम कम खुर्दन कम खुफ्तन और कम आमेख्तन, ये है वो नुस्खा जो डॉक्टर ने लिखा है। डायरी डॉक्टर दिया बादिया मुन्ना सफेस्ता, ये जो नुस्खे में चौशांति वाला आइटम लिखता है, ये डॉक्टर लिखता है कि टेबलेट इंजेक्शन कैप्सूल बोतल लिखता है नहीं कि ये पीते रहना। ऐसे ही इनके यहाँ कम खुफ्तन यानी कम सोना, कम गुफ्तन कम बोलना, कम खुर्दन कम खाना, कम आमेख्तन इख्तिलाफ माल आवाम कम रखना, कपास्टिंग की मीटिंगों में मत बैठना, वक्त बर्बाद करने के लिए। ये चार नुस्खे, कम बोलो कम खाओ कम सो और कम लोगों से मिलो। लोग ईमान में लटकते जैसे शयातीन है, ऐसे शयातीन और इंस भी है। कुरान ने कहा मिनल जिन्नते वन्नास, दोनों से पना चाहिए गई, मिनल जिन्नते वन्नास, जिन्नास से भी और लोगों से भी। लोग का क्या कम शैतान है, ये भी आपको रात नमाज को जा रहे होंगे वो कहने सुनो जरूरी बात है ताकि एक रकात निकल जाए। तो लोगों से कम मिलो, खान पान क्या सिखाया जाता, कम बोलो कम सो कम खाओ और कम लोगों से मिलो। किस पे अमल करे, कौन कौन करे? रोजे ने कहा मैं अमल करवाऊंगा, सारे शख्स फेल हो जाए मैं अमल करवाऊंगा, मैं फार्मूला ऐसा बनाऊंगा कि ये ना ज्यादा बोल सकता ना ज्यादा खा सकता ना ज्यादा सो सकता ना ज्यादा लोगों से मिल सकता। मैं ऐसा प्रोग्राम लाऊंगा कि इन चारों पर इसके अब्बा को अमल करना पड़े। जरा सो के तो देखने जाए, सोएगा कैसे? सो ईशा पढ़ के लिपटे का 20 रकात की गाड़ जा रहे मार कर, अभी 17 पढ़ के लिपटे थे, इसने जल्दी से गोदड़ा बिछा लिया था, वो कहा कि नहीं एक्स्ट्रा 20 रकातें पूरे रमजान पढ़नी है जिसमें एक मुकम्मल कुरान खत्म करना मसनून है और खड़े होकर पढ़ना है, नहीं तो ये लेट के सुनता तो सो जाता, बैठ के सुनता था भी सो जाता। इसे तो सोना है कि नहीं, और सोना कम कराना, सोना कम कराना है तो कहा कि खड़े होकर सुनना पड़ेगा। इमाम से कहा जोर से तैराक करो, आहिस्ता करोगे तो ये तो सोता रहे, जोर से करो, जब या लगो जोर से कहा भी जाएगा तो सबने कहा जंक्शन आ गया। बाजू के छोटे स्टेशन अहिमा पकड़ते ही नहीं, बड़े बड़े ही पकड़ते, यालमुन तालमुन में पता चलता है कुछ हो रहा है। ऐसे कुरान पढ़ने से क्या हुआ, लोगों को चाहिए हफ्सा से लिखा हो, हफ्सा आप अपनी कितनी आवाज में कह कह तो कुरान पढ़े, साल भर में एक मरतबा तो कुरान सुनने को मिलता है, 11 महीने तक तो हम सुनते नहीं है। आप आराम से पढ़ो, अगर 9 बजे रोजाना तरावी खत्म होती है तो अगर 9:15 पे भी हो जाए तो 15 मिनट में कौन जान निकल जाएगी। बाहर जाके भी हम बैठने वाले और घर जाके भी हम पानी के खाने वाले सोने वाले नहीं है, इसलिए आप कुरान खाए तो बिगाड़ते हो, आराम आराम से कुरान सुनो। कोई कहता है अरे 9 बजे रोज खत्म होता है, आज 9:00 आधा मिनट हो गया तो इमाम का टैंक कम वक्त। लखनऊ में किसी इमाम ने कहा नमाज के बाद जरा ठहर जाना जरूरी बात करनी, लोग ठहर गए। इमाम साहब ने कहा कि मेरी एक गुजारिश ये है कि जब सब में खड़े हो जाया करो और तकबीर शुरू हो जाया करे उस वक्त झूठ मत बोला, इसलिए कि ये बहुत बुरी बात है कि तकबीर शुरू हो गई और अभी 1 सेकंड के बाद आप अल्लाह अकबर कहने जा रहे हैं और उस हालत में तुम झूठ बोलोगे तो क्या नमाज होगी। तो सब चार बैठे हो इमाम ने कि तीसरे टाक उस वक्त झूठ बोले, उस वक्त कोई भी झूठ नहीं बोलता, उस वक्त आदमी जब मार्केट में झूठ बोले, घर में झूठ बोले, बाजार में झूठ बोले, इस वक्त तो आदमी को नियत करने की पड़ रही है और तुम कह रहे हो झूठ बोलते, कोई झूठ नहीं बोलता, इस वक्त गलत कह रहे हैं। तो उसने कहा इसलिए कि आप सब पे खड़े होकर तकबीर खत्म होते ही नियत करते वक्त कहते हो कि नियत की मैंने पीछे इस इमाम के अल्लाह बढ़िया झूठ बोलते, इसलिए कि आप ये कह रहे हैं पीछे इस इमाम के
मुझे आप इमाम कह रहे हैं, बर्ताव है खुदा मुझे, ज्यादा झूठ बोल रहे हैं। इसलिए मेरी गुजारिश है कि आप रोजाना यूं कहा करो कि पीछे इस गुलाम की अल्लाह, मैं बुरा नहीं मानूंगा, इसलिए कि आपको बर्ताव गुलाम जैसा, तो कम से कम सच बोला है, कह रहे हो इमाम और बर्ताव कर रहे हो गुलाम जैसा, तो झूठ बोलना ही छोड़ दो, रोजाना यूं कहा करो पीछे इस गुलाम की अल्लाह, पर बंदा तो आपका गुलाम है, काय को इमाम कह के अपनी तकबीर के वक्त को झूठी बात में मुबतला कर दी। अगर मैं इमाम वाकई तो हूँ तो मैं तो जब समझू जब मैं इमाम हूँ कि घंटा बोले टाइम और टाइम हो गया जमात के खड़े होने का और मैं अभी तशहुद पढ़ रहा हूँ सुन्नतों की, तो लोग कहेंगे हंसना शुरू करेंगे और कहेंगे इमाम साहब कहाँ गए, वाजिबुल कत्ल है, लेट हो गए। एक जगह तो एक तालिबे मुझे कह रहा था कि मैं वहां इमामत को गया तो उन्होंने ये शर्त लगाई कि देखो हम तुम्हें इमाम जब बनाएंगे जब तुम ये अहद करो कि तकबीर से 10 मिनट पहले मुसल्ले के पीछे वाली सब में तुम आके बैठो, अगर 9 मिनट में आए तो उसी दिन बाद 10 मिनट पहले, और खोपड़ी के बाल ऐसे उस तरह से मुंडाओ कि ऊपर जो पंखा चल रहा है उसकी पंखड़ियां तुम्हारी खोपड़ी में देखें, ऐसी चमकदार खोपड़ी होनी चाहिए कि पंखड़ियां देखें। मैंने कहा फिर तुम रहे, तो कहा हाँ 2-4 दिन में रहा। मैंने कहा कहाँ रहे, कहा मैंने उनसे ये कहा कि भैया कोई टूटी फूटी खटिया लाके दे दो मैं सो जाऊं या कुछ बताओ कहाँ सोऊं, तो मस्जिद में जो जनाजा रखा था कहा कि जब तक चारपाई का नज़्म हो इसमें सो जाया कर। तो मैंने कहा तुम उसमें सो के सुबह उठ भी बैठे या चले ही गए, कहा अरे मौलाना उसमें कौन सोता, उसके तसव्वुर से रूह कांपती, मैं वो जनाजे में सो जाता। तो वो लखनऊ का इमाम कह रहा है कि मुझे यूं कहा करो पीछे इस गुलाम के मैं कभी बुरा नहीं मानूंगा ताकि इतने लोग झूठ के मुर्तकिब ना, मुझे बड़ा सदमा होता है कि नमाज के वक्त में और झूठ बोले कि पीछे उसको ना। हदीस में आता है जनाब अली करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाने के लिए खड़े हुए और ख्याल आया कि मैंने गुस्ल नहीं किया, मैं बेगुस्ला हूँ। हुजूर ने कहा सब लोग यही जैसे खड़े बस खड़े रहने में आ गया था, और हुजूर तशरीफ ले गए घर को सीख किया और आए मुसल्ले में खड़े हुए, लोगों ने देखा पानी के कतरा टपक रहे। जब ये हदीस आई तो मैंने तलबा से कहा कि आज का कोई इमाम ऐसा करे, आज का इमाम कहीं मुसल्ले पर खड़े हो तकबीर हो गई हो और वो ये कहे कि अरे मैं तो बेगुस्ला हूँ मैं तो हिंदू का जा रहा, अरे उसी बार रिटायरमेंट मिल जाएगा जो चलाता है बेगुस्ला मस्जिद में। मैंने तलबा से कहा कि जो सहाबा खड़े रहे क्या आज के मुक्तदी खड़े रहते, एक गांव में गया था नाम मैं नहीं लेता, बीमत हो जाएगी रमजान चल रहा है तो बिलर नाम की छतरी रहती है गाड़ी, वहां मैंने देखा जलसा खत्म हो गया तो मैंने देखा वो जो इमाम था बिस्तर बांध रहा, तो मैंने कहा बिस्तर गाय को बांध रहा था मेरी छुट्टी कर, तो मैं तो सुबह घर चल, तो मैंने कहा क्या क्या खता हो गई, का खता ये हो गई कि एक दिन मैंने असर की नमाज पढ़ाई तो मेरा वजू टूट गया और चुपके से टूटा लाउडली नहीं स्लोली। तो मैंने लोगों से ये कहा कि भाई नमाज दोहरा लेना, मेरा वजू टूट गया था तो उन्होंने निकाल दिया लंबा दे वजू नमाज पढ़ा था। मैंने कहा ये तो तेरे ऐने मोमिन होने की दलील थी कि स्लोली टूटा था ना कहता अपनी दोहरा लेता चूल्हे में जाने देता, सोचता कि नौकरी खतरे में है कहने से क्या फायदा, लेकिन तूने ईमानदारी बरती और खुदा का खौफ था तुझे कि तूने कह दिया, मगर इनको कोई खौफ नहीं, ये तो यही चाहते थे कि तू छुपा लेता उसे। तो ये जो तरीका है, मैं नहीं कहता कि आपको तरीका आपको मैं नहीं कह रहा, मैं तो एक बात कह रहा हूँ कि ऐसे भी लोग हैं, खुदा ना करे कि आप ऐसे हो, आप तो ऐसे नहीं, आप तो बहुत अच्छे हैं, आपके इमाम तो बड़े खुशहाल हैं, मुझे जितने इमाम मिले सब ने आपकी तारीफ की, मेरी तनख्वाहें भी अच्छी हैं, मकानात भी अच्छे हैं, उनको सारे फर्नीचर और क्या क्या सब आप फराहम करते हैं, यहाँ किसी ने मुझसे शिकवा नहीं किया, नहीं आप ये कड़े घड़े लगाए गए, मौलाना ने बैठ के ये सब्जेक्ट उठाया तो कहीं किसी हमारे इमाम ने लगाई बुझाई काम तो नहीं भरे, मेरे काम किसी ने नहीं, मैं तो एक जनरल बात थी बीच में आ गई मैंने हर कर बहरहाल आगे बात लंबी है, मैं माफ़ी चाहता हूँ इतना वक्त भी मैंने ले लिया, आप लोगों को बहुत काम होगा, अल्लाह ताला इस बैठ में उठने को कबूल फरमाए, इस्लाम की सही समझ अता फरमाए, इस्लाम की इबादत की कदर करने की तौफीक अता फरमाए, और रमज़ान के जो अय्याम रह गए उनको बहुत ही
एडजस्ट तरीके पर और एक्टिव तो होकर अदा करने की अल्लाह ताला हिम्मत और कुव्वत और ताकत का फरमाए, और जो हमसे टूटे टूटे बवजह बशरियत के और कमजोरियों और इश्क के जो भी इबादतें हो जाती हैं, अल्लाह अपने नेक लोगों के सदक़े में और अपने फ़ज़्ल और करम और इस महीने के सदक़े में, कुरान के सदक़े में, तरावी के सदक़े में अल्लाह ताला कबूल फरमाए। उसकी ज़ात से कोई वईद नहीं है, जहाँ उसके यहाँ खुशबूदार रोजे जा रहे हैं, अल्लाह दो चार दे खुशबू वाले रोज़ों को भी अपने बंदों को कमज़ोर समझ के कबूल फरमा ले, कि उसकी इनायत होगी। واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا اغفر لنا جميعا حسنا وفي الاخره حسنا وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب تقبل خير الرحمن خير الراحمين اللهم صدقنا على الايمان وامين على الايمان وارشدنا يوم القيامه امين وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وبيته وذريته اجمعين برحمتك يا www.attableek.com The Reviver of Iman.